परवर्ती खबर आज विश्व श्रवण दिवस बा वर्ल्ड हियरिंग डे यह अवसर में कमिशनरेट पुलिस पक्षर ट्राफिक पुलिस कर्मचारी कान परीक्षा करतार सहयोग कार्यक्रम आयोजन कमिशनरेट पुलिस ट्राफिक विंग ट्राफिक पोस्ट रे काम करने समय कर्मचारी माने प्रतिदिन अधिक तीव्रतार शब्द शुणुवर से कान प्रभावित होता है एणु से कानर परीक्षा आज विश्व श्रवण दिवस बा वर्ल्ड हियरिंग डे अवसर में कमिशनरेट पुलिस पक्षर ट्राफिक पुलिस कर्मचारी कान परीक्षा निरतार सहयोग कार्यक्रम आयोजन कमिशनरेट पुलिस ट्राफिक विंग ट्राफिक पोस्ट रे काम करने समय कर्मचारी माने प्रत्येक दिन अधिक तीव्रतार शब्द शुणुवर से कान प्रभावित होता है एणु से कानर परीक्षा करुच्ची कमिशनरेट पुलिस। अतुल्य बाउत आम सहयोगी आम सहित जोड़ी होती लाइव अधिक आलोचना करबा अतुल्य सहित। अतुल्य ये परीक्षा को आपण किपरि देखुचंती केते जन ट्रैफिक पुलिस आज परीक्षा करा दाउची कान परीक्षा एवं ए परीक्षा रे विशेष भाव रे कोन करा दाउची? प्राथमिक पर्यायर भुवनेश्वर 200 ट्राफिक पुलिस आज कान परीक्षा करा जाउची। कथा होची जेतेबेले छक्करे माने ड्यूटी रत ट्राफिक पुलिस माने विभिन्न समय रे विकटाल शब्द शुणती गाड़ी एवं हॉर्न बेसी शुणी थांती से समय कान समस्या देखा दी थाए। आपण देखुचंती वर्तमान निर्तार पक्षर एभली एक परीक्षार आयोजन करा जायछि कमिशनरेट पुलिस रो प्रयास रे जो 200 ट्राफिक पुलिस कर्मचारी माने ट्राफिक पोस्ट रे काम करंती विभिन्न समय रे हॉर्न शुणिबा एवं जे भली भाव रे गाड़ी रो साउंड पॉल्यूशन माध्यम से प्रभावित होती से कानर जत्न नेबा और कान ठीक अच्छी ना नहीं जानिबा पई एभली एक प्रयास कराउछि एवं जो परीक्षा जदि कान खराब थाए ताहार मध्य रेमेडी मध्य तांको कुहा जाउछि किभली से कानर जत्न नेबे कोन रखले कान भल हबो एभली आज प्रयास करा जाउछि। आपण देखुछन्ते वर्तमान ये होछि ट्रैफिक पुलिस स्टेशन 1 एक नंबर ट्रैफिक पुलिस स्टेशन ये ट्रैफिक पुलिस भाई मानकर कान परीक्षा कराउछि। हम ट्रैफिक डीसीपी हम तपन महांती आलोचना करवा सर ये आज ये प्रयास कहीं आज आप जानते आज मार्च 3 वर्ल्ड हियरिंग डे पालन कर ट्रैफिक पर्सनल एक्चुअली सब वेरी प्रोन टू साउंड एंड नॉइज पॉल्यूशन आम डिसाइड कलु कमिशन संघ निर्देश गोटे डिसाइड कलु निर्तार सहित कथबार्ता कर आज आम स्क्रीनिंग टेस्ट करे जते ट्रैफिक पुलिस पर्सनल अच्छे कान स्क्रीनिंग टेस्ट करा काले से किसी इम्पैक्ट थी हियरिंग इम्पैक्ट थी देखिए और तार से रेमेडी बतेबे आम मोर देन 200 ट्रैफिक पुलिस कन्स्टेबल डाकी से टेस्ट करा अनेक ट्रैफिक कन्स्टेबल रही आज 200 अन्य माने यहाँ फेज वाइज फेज करने भाविचु से टाइमिंग देखी से कथबार्ता कर फेज वाइज फेज करेंगे जिते ट्रैफिक पुलिस पर्सन अच्छे समस्त टेस्ट स्क्रीनिंग करा प्लग लगे एडवाइस करा जाउछि। बर्तमान तो स्क्रीनिंग चली एक्चुअली तार से रेमेडी कहे एक्चुअली तार प्रोटेक्शन कौन करहब रेमेडी कौन करहब सब कथबार्ता करेंगे नेक्स्ट फॉलो एक्शन करेंगे। देखा जो बुलेट आप धरुले मझे ऑपरेशन कर बुलेट गोटे विकटाल शब्द करुले मल्टीफुड हॉर्न लगाई बस गुड़िक जो प्रेशर हॉर्न लगे से गुड़ा बेसी प्रभाव पकाए कि निश्चय से तो निश्चय प्रभाव पकाउछि दुई जेहेतु ट्रैफिक पोस्ट रोचन से साउंड पॉल्यूशन ही बेसी सब एक्सपोजर होउछन साउंड पॉल्यूशन को से तो एक्सपोजर होउछन कि अस्वीकार करहबनी आ रिसेंटली आम बहुत भी सीज कर बर्तमान स्क्रीनिंग टेस्ट कराउछि। आम सहित डॉक्टर अच्छा सहित प्रतिक्रिया नवा सर एथुरु कौन जना पड़ो टेस्ट माध्यम जाना टेस्ट माध्यम जापर जे आम गोटे माने लोकटी केते तार श्रवण शक्ति हरैची बा नॉर्मल अच्छी कि एबनॉर्मल किछि बा को प्रकार तार हियरिंग लॉस होई परछि जति तांकर कानर किछि समस्या थाए तार किछि समाधान बाट दे समस्या जदि थाए तार समाधान बाट अछि। सपोज ट्रैफिक पुलिस मान को आम इयर प्लग दे परियो अपन जेंतु कहले सार पचारे इयर प्लग देले जेते परिमाण रे जिबा कथा कोन शब्दटा डायरेक्ट बाजिया कथा ताठू कम बाजिवो जद्वारा एते क्षति पहुंचे परिबनी जो मानकर ऑलरेडी क्षति हेई जाइथियो कान सेत मानक पे कोन रेडमी रहिछि क्षति जो मानकर हेई जाइथिबो तो ताहा पे किछि करि परिबनी माने हम जदि हियरिंग गार्ड दरकार हबो कि ये हबो ताले हियरिंग गार्ड श्रवण यंत्र हमें दे परिबा सरकार भी स्क्रीनिंग रो किछि जाना पड़नी कार कई वाक्स अछि कि अछि बहुत यंग लोक सब आछंती ओल्ड पीपल बहुत दिन धरी एक्सपोजर बा बहुत दिन धरी नॉइज एक्सपोजर ये तो प्राय यंग
ये माने किए वर्ष 2 वर्ष 3 वर्ष ए भितर एते हियरिंग लॉस ର କେସ୍ ନାହିଁ। ଶୁଣୁଥିଲେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଡାକ୍ତରଙ୍କର। ଏବେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଟେଷ୍ଟ ଚାଲିଛି। ଜଣେ ଟ୍ରାଫିକ କନଷ୍ଟେବଳ ରହିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବା ଯାହାଙ୍କର ଟେଷ୍ଟ ସରିଛି। ମ୍ୟାଡାମ ବସିଥିଲେ ଆପଣ, ବସିକି ଟେଷ୍ଟ ହଉଥିଲା, କଣ ଆପଣଙ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ କିଛି କହିଲେ ସ୍କ୍ରିନିଂ ରେ? ବସିଥିଲେ ଖାଲି ଆପଣ, ଆପଣଙ୍କ ଟେଷ୍ଟ ସରିଲାଣି ମ୍ୟାଡାମ? କଣ ଆଜ୍ଞା କଣ ଜଣାପଡ଼ିଲା? ନା ସେମିତି କିଛି ବିଶେଷ ମାନେ ଆମେ ଯେହେତୁ ଟ୍ରାଫିକରେ ଡ୍ୟୁଟି କରୁଛୁ ସେଥିପାଇଁ ଆମର ନଏଜରେ ସବୁବେଳେ ରହୁଛୁ। ସୋ ଆମର ଟେଷ୍ଟଟା ନିହାତି ଦରକାର। ପ୍ରତି 3 ମନ୍ଥ ହଉ 6 ମନ୍ଥ ହଉ ଆମକୁ ଟେଷ୍ଟ କରାଉଛନ୍ତି, ବହୁତ ଭଲସେ ଟେଷ୍ଟ କରାଇଲେ। ତାପରେ କହିଲେ କି ତମମାନଙ୍କର ବିଶେଷ କିଛି, ଆମେ ଏବେ ନ୍ୟୁ ଜଏନ୍ କରିଛୁ ତ ଆମର କିଛି ହେଇନି, କାନରେ ହିୟରିଂ ପାୱାର ଲେସ୍ ହେଇନି। ଯେଉଁମାନେ ବହୁତ ଆଗରୁ ରହିଯାଇଛନ୍ତି କାହାର 80% 70% ଲେସ୍ ହେଇଯାଇଛି। ବିରକ୍ତ ଲାଗେ ନା ନାଇଁ ଟ୍ରାଫିକ ପୋଷ୍ଟ ଥିଲା ବେଳେ ପଛଆଡୁ ହର୍ନ ବାଜୁଥିବ, ବୁଲେଟର ସାଉଣ୍ଡ? ହଁ ନିଶ୍ଚୟ ବିରକ୍ତ ତ ଲାଗିବ, ହେଲେ ବି ତା ଭିତରେ ରହି ଆମକୁ ଟ୍ରାଫିକ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିବାକୁ ପଡେ। ବିଲକୁଲ ଶୁଣୁଥିଲେ, ଯେତେବେଳେ ହର୍ନ ବାଜୁଥାଏ ସେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ଅନେକ ସମସ୍ୟା ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ନିର୍ଦ୍ଦାର ପକ୍ଷରୁ ଏ ପରୀକ୍ଷା କରାଯାଉଛି। ସମସ୍ତ ଟ୍ରାଫିକ ଯେଉଁମାନେ ରହିଛନ୍ତି କର୍ମଚାରୀ ସମସ୍ତଙ୍କର ପରୀକ୍ଷା କରାଯିବ। ଆଜି ଏ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ କରିଛି କମିଶନରେଟ ପୁଲିସର ଟ୍ରାଫିକ ୱିଙ୍ଗ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଅତୁଲ୍ୟ, ଆପଣଙ୍କର ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହଯୋଗୀ ଅତୁଲ୍ୟ ବାଉତ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଉଥିଲେ ଏବଂ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ କରୁଥିଲେ। ବାହାଘର ଆଉ ମାସେ ବି ନାହିଁ ଏଯାଏ ମୋର ଲେହେଙ୍ଗା ବି କିଣା ହେଇନି। ଏତେ ଟେନସନ ନେଇ ନା, ଚାଲ ଶାଲିମାର, ଯୋଉଠି ବରବଧୂଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ୱେଡିଂ କଲେକ୍ସନ ରହିଛି। ଆଉ ଡିଜାଇନର ଲେହେଙ୍ଗା शेरवानी गाउन ବି ମିଳୁଛି ମିନିମାଲ ପ୍ରାଇସ ରେ। ମାନେ 50,000 ଟଙ୍କାର ଲେହେଙ୍ଗା କେବଳ 10,000 ଟଙ୍କାରେ ଏବଂ 10,000 ଟଙ୍କାର ଲେହେଙ୍ଗା ମାତ୍ର 3,000 ଟଙ୍କାରେ। ଆସନ୍ତୁ ଶାଲିମାର, 3 କୋଣିଆ ବଗିଚା, କଟକ।